My name is Sunset. We study in class 8. मैंने washing machine का मॉडल बनाया। My name is Pavitra. My name is Gautam. My name is किस चीज़ का मॉडल बनाया फिर बताइए। वॉशिंग मशीन का वॉशिंग मॉडल है। बनाने के लिए क्या क्या सामान इस्तेमाल किया गया? कार्डबोर्ड, एक मीटर, छोटा सा डिब्बा, स्विच कैसे जोड़ा है? पहले बैटरी में तो स्विच में कनेक्शन किया है और मोटर में स्विच वर्क करते दिखाओ।